Hello and welcome to Adventurers. We welcome you all to our new geography series. इस वीडियो को बनाने का एक ही purpose है कि हम तुम्हें बहुत ही effective और बहुत ही shortest way में notes provide करें, so you can get overall insight of what exactly the topic is all about, right? The basic information required will be fulfilled by this lecture. In today's lecture, we will know what are the coral reefs, how they form, what are the types of coral reefs, importance and global threats they are facing. Let's start with the very basics. As I presume, you all know that the coral reefs are found 30 degrees north and south from the equator. There are some exceptions, but mostly they are confined in this region. Okay. Introduction. A coral reef is an underground ecosystem characterized by a reef building corals. If you stress on the word ecosystem, underground ecosystem, you should have come to know that the underground ecosystem mostly referred to the marine species, right? A numerous type of marine species thrive in a particular area termed as ecosystem, right? Underground ecosystem, talking about marine life forms. The reefs are formed of colonies of coral polyps held together by calcium carbonate. Though reefs ko bind karne ka jo kaam karta hai, jo ek material hai, jo unko strength provide karta hai, wo calcium carbonate hai, right? Most coral reefs are built from stony corals whose polyps cluster in groups. Coral reefs are also regarded as the tropical rainforest of the sea. What are the tropical rainforest? You know, there are two types of tropical rainforest in sea, as they are referred to as, and the other one is on the continent. And what sabse special baat kya hai tropical rainforest ki? The species, the flora and the fauna is abundant, right? Coral reefs are occupied just 0.1% of the ocean surface, but are home to 25% of marine species. So you can see from this fact that how vast is the ecosystem, right? The largest of the coral system are found in Australia, a Great Barrier Reef of Australia, which is 1,500 miles long. Okay. Importance of coral reefs की बात करें तो ये food and fishing industry के लिए सबसे important होता है, क्योंकि सबसे ज़्यादा marine species fisheries यहीं पे पाया जाते हैं. Tourism and recreation, tourism sector ही बहुत ही अच्छा economically वायबल ऑप्शन होता है उन आइलैंड के लिए जो ज़्यादातर टूरिज्म के ऊपर बेस्ड होते हैं, जिनकी इकोनॉमी टूरिज्म के ऊपर बेस्ड होती है. फॉर एग्जांपल सेशेल्स हो गया, मालदीव्स हो गया, राइट, कैरेबियन आइलैंड्स हो गए. मेडिसिन पर्पस में भी कोरल रीफ्स बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करते हैं. कोस्टल प्रोटेक्शन, लाइक हाई वेव्स, उनसे भी हमें प्रोटेक्ट करते हैं. टाइप्स ऑफ कोरल रीफ्स. Coral reefs are differentiated into based on their shape, nature and mode of occurrence. There are three types of categories. The first one is fringing reef, the second one is barrier reef and the third one is atolls. Inke bare mein hum briefly jante hain. Ek active volcano hai sea ke andar, okay? It emerges. Then coral reefs are start to form on their outer surface like that, okay, like this. ये coral reefs इसके surrounding में accumulate हो रहे हैं, इसको हम fringing reef बोलेंगे. एक active volcano है, ठीक है. जब वो subsidize होता है, when decade pass, when volcano subsidizes, it forms the barrier here, right, forming a lagoon here and here. This is how the barrier reefs are formed, when subsidence of land leads to the barrier reef developing. Atolls. Atolls कब form होते हैं? जब active volcano या फिर कोई भी land जो है जिसके आजू बाजू में fringing reef या फिर barrier reef है, जब वो totally subsidized हो जाता है तब atolls form होते हैं, कुछ इस तरीके से, ठीक है. एंड वहाँ पे कंप्लीट लगून फॉर्म होता है और इसको हम अटोल्स बोलते हैं, राइट, ओके. यहाँ तक
समझा? ओके, फ्रिंजिंग रीफ्स। फ्रिंजिंग रीफ्स आर फाउंड अलोंग द कोस्ट लाइन्स ऑफ द आइलैंड्स एंड कॉन्टिनेंट्स। दे आर द मोस्ट कॉमन टाइप ऑफ रीफ स्ट्रक्चर फाउंड इन ओशन। समटाइम्स दे आर सेपरेटेड बाय अ शैलो लगून। फ्रिंजिंग रीफ्स डेवलप ऑन वेव कट प्लेटफॉर्म्स अलोंग द कॉन्टिनेंट एंड आइलैंड। देयर आउटर एज ग्रोज रैपिडली ड्यू टू द अवेलेबिलिटी ऑफ ऑक्सीजनेटेड वाटर एंड फूड सप्लाई बाय कॉन्स्टेंट वेव करंट। तुम सब जानते हो कि कोल्ड करंट और वार्म करंट कितने इंपॉर्टेंट होते हैं। ऑक्सीजनेटेड वाटर कैरी करते हैं, फूड सप्लाई के लिए भी वो लोग, यू नो व्हेन डाउनवेलिंग हैपन्स तो नीचे का फूड ऊपर आ जाता है, जो कि स्पीसीज सच एज फिशेज उनके लिए फूड का काम करता है। बैरियर रीफ्स। इट इज सेपरेटेड फ्रॉम द कोस्ट बाय अ मच वाइडर एंड डीपर चैनल और लगून। द रीफ इज पार्शियली सबमर्जेड वेयर इट लाइज अबाउ द वाटर लेवल। इट हैज नैरो गैप एट सेवरल प्लेसेस टू अलाउ द वाटर फ्रॉम द इनक्लोज लगून टू रिटर्न टू द ओपन ओशन। सच गैप्स आर वेरी यूजफुल फॉर शिपिंग एंड प्रोवाइड द ओनली एंट्रेंस फॉर द शिप टू एंटर और लीव द लगून। फॉर एग्जाम्पल करियबेर आइलैंड्स, राइट, दे आर द बेस्ट एग्जाम्पल ऑफ सच टाइप। द सेकेंड वन इज ऑस्ट्रेलिया का क्वींसलैंड कोस्ट, जहाँ पे ग्रेट बैरियर रीफ्स है, ठीक है। अटॉल्स। अटॉल्स आर सिमिलर टू बैरियर रीफ्स एक्सेप्ट दैट दे आर सर्कुलर इंक्लोजिंग अ शैलो लगून विदाउट एनी लैंड इन द सेंटर। तो अटॉल्स क्या होता है, जैसे कि हमने बोले, एक सर्कुलर फॉर्म में होता है जिसके बीच में कोई भी लैंड नहीं होती, ठीक है। नो लैंड इज देयर, ओनली लगूनस इज देयर, ठीक है। सो द लगून इज मोस्टली डीप, हैविंग अ डेप्थ ऑफ 80 to 150 meters। द इनसर्कलिंग रिंग इज यूजली ब्रोकन इन अ फ्यू प्लेसेस टू अलाउ अ फ्री फ्लो ऑफ वाटर। सम ऑफ द लार्ज अटोल्स इंक्लूड्स सुदादिया इन मालदीव्स एंड मंगाराम अटोल्स इन लक्षद्वीप। अटोल्स एक कंप्लीटली ऐसे सर्कल में नहीं होते, थोड़ी गैप भी होती है उनमें, राइट, लाइक दिस, बट इन अ सर्कुलर मैनर। तो यहाँ से वाटर इनसाइड में आता है, यहाँ से बाहर जाएगा, या फिर यहाँ से इनसाइड में आएगा और यहाँ से बाहर जाएगा, लाइक वाइज। ओके, लेट्स टॉक अबाउट द ग्लोबल थ्रेट्स। सो देयर आर न्यूमरस टाइप ऑफ ग्लोबल थ्रेट्स विच कोरल रीफ्स आर फेसिंग। फॉर एग्जाम्पल साइक्लोन्स, सी टेम्परेचर, यू नो द सी टेम्परेचर इज राइजिंग डिकेड्स आफ्टर डिकेड्स, ओशन एसिडिफिकेशन। ओशन एसिडिफिकेशन इज द मेजर थ्रेट द कोरल रीफ्स आर फेसिंग बिकॉज इट लीड्स टू द कोरल ब्लीचिंग, राइट। सो साइक्लोन्स कोरल रीफ्स के स्ट्रक्चर को डैमेज करते हैं, वाइल सी टेम्परेचर उनके ग्रोथ को डैमेज करता है, और सी टेम्परेचर कोरल ब्लीचिंग के लिए भी बहुत बड़ा एक रीजन माना जाता है, ठीक है। ओशन एसिडिफिकेशन ये भी उनके ग्रोथ को हैम्पर करता है, ठीक है। कोरल रीफ्स या फिर कोरल ब्लीचिंग जब स्टार्ट होती है तो बहुत सारी चीज़ों को इफेक्ट कर लेता है, जैसे शोरलाइन प्रोटेक्शन जहाँ पे होनी रहती है, अगर कोरल्स वहाँ पे होंगे ही नहीं तो शोरलाइन प्रोटेक्शन होगी नहीं। टूरिज्म एंड रिक्रिएशन, इफ द कोरल रीफ्स आर नॉट देयर हाउ कैन टूरिस्ट थिंक ऑफ विजिटिंग एनी पर्टिकुलर एरिया, ब्यूटी इज नॉट देयर, राइट। कोरल रीफ्स आर नोन एज द डाइवर्सिटी ऑफ ब्यूटी। फिशरीज, कोरल रीफ्स अगर होंगे ही नहीं वहाँ पे कोरल ब्लीचिंग की वजह से, तो वहाँ पे फूड अवेलेबल नहीं होगा फिश के लिए, राइट। इस तरीके से वो बिजनेस को भी अफेक्ट करेगा और लाइवलीवुड एंड न्यूट्रिशंस को भी इफेक्ट करेगा लोगों के जो कोस्टल एरिया में रहते हैं। सो कोरल रीफ्स आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एज पर दिस पॉइंट ऑफ व्यू। ओके, देन द कोरल रीफ्स आर नोन टू हैव अ हाई सेंसिटिविटी टू राइजिंग टेम्परेचर ऑन द अर्थ ड्यू टू ग्लोबल वार्मिंग एंड क्लाइमेट चेंज। द इफेक्ट्स ऑन द रीफ, मेसोअमेरिकन रीफ हैव बीन कोरल ब्लीचिंग एंड वायलेंट स्टॉर्म। कोरल ब्लीचिंग इज when coral losing colors because of stressful environment conditions such as the rise of temperature. Coral bleaching और कुछ नहीं है, उनका color जाना या फिर एक stressful environment पर उनका growth होना एक तरीके से hamper हो जाता है, रुक जाता है, जिसके वजह से वो अपना color छोड़ देते हैं और white हो जाता है, जैसे कि तुम इस image में देख सकते हो।
And as a result, the species that depends on the healthy habitat of the coral now are at a disadvantage, and they won't be thrive there, right? The main component of that the killing of symbiotic zooxanthellae algae causes coral bleaching. ठीक है, जब zooxanthellae नहीं होगा तो corals thrive नहीं कर पाएंगे. ठीक है, वो white हो जाएंगे, जो किसी काम के नहीं है. एक ecosystem की अगर बात करें, marine ecosystem की, underground ecosystem की, उसके हिसाब से कोरल रीफ्स आर प्ले वेरी वेरी वाइटल रोल. कोरल ब्लीचिंग अकर्स व्हेन द डेंसिटी ऑफ zooxanthellae राइजिंग इनसाइड द रीफ्स डिक्लाइंस. ओके, द कोरल्स एंड द zooxanthellae शेयर अ सिम्बायोटिक रिलेशनशिप एंड 90% ऑफ द न्यूट्रिएंट्स दे आर प्रोड्यूस्ड बाय अल्गी विच इज ट्रांसफर्ड टू द कोरल होस्ट. व्हेन द ब्लीचिंग ऑफ कोरल अकर्स द यूजुअली लूज अराउंड 60-90% ऑफ देयर zooxanthellae. इन द एब्सेंस ऑफ अल्गी कोरल इवेंचुअली डाइज. So this is how the overall view of coral reefs, how they are important, how economy based on coral reefs is vital for any island, right? We discuss about at which particular location they are found, like 30 degree north and south from the equator. There are some exemptions also, right? So I hope you enjoyed this. We'll see you soon. Thank you.